एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर। आगे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। अजमेरगंज पुलिस थाना क्षेत्र के होटल रीगल में ठहरे दिल्ली के एक जायरीन ने बाथरूम में फांसी का फंदा लगाकर अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली। पुलिस के अनुसार गंज तिराहे पर स्थित होटल रीगल में 28 अप्रैल से शशिकांत उर्फ दीपक उसके साथी 3 कमरे में ठहरे थे। यहाँ सभी अजमेर और पुष्कर घूमने के लिए स्कॉर्पियो कार लेकर आए थे। शुक्रवार की शाम को शशिकांत उर्फ दीपक का शव बाथरूम में लटके नल के फंदे से लटका हुआ था। मृतक के साथियों की सूचना पर होटल कर्मियों ने पुलिस को सूचना दी। घटना की जानकारी मिलने पर डीएफसी राम अवतार चौधरी जब्ते के साथ मौके पर पहुंचे। मृतक के पास सुसाइड नोट बरामद नहीं हुआ। पुलिस ने शव के आधार पर मृतक के साथी युवक एवं युवतियों की तलाशी की। इसमें से मुंबई निवासी सितारा सिंह के पास 9 लाख रुपए कैश, एक युवती के पास 1.5 लाख रुपए कैश बरामद हुए। इतनी बड़ी राशि के बारे में पुलिस ने पूछताछ की तो कोई संतोषजनक जवाब नहीं दे पाए। पुलिस मामले की जांच में जुटी है। ये गंज तिराहे के पास ही होटल रीगल है, जहाँ कोई 5 दोस्तों का ग्रुप था। वो यहाँ घूमने के लिए आए थे। उनमें से एक व्यक्ति द्वारा बाथरूम के अंदर फंदा लगाकर आत्महत्या करने की सूचना प्राप्त हुई थी। मौके पे जाके देखा तो एक व्यक्ति जो शशिकांत उर्फ दीपक, जो मूल रूप से नेपाल का रहने वाला है और काफ़ी टाइम से दिल्ली में रह रहा था, उसके रूप में मृतक की शिनाख्त हुई है। उसके परिजनों को सूचित कर दिया गया है और प्रथम दृष्टया मामला मर्ग का दर्ज करके जांच की जा रही है। क्या सुसाइड का फंदा लगाया? फांसी का फंदा। अच्छा, होटल के कमरे में? होटल के कमरे के बाथरूम में। ये क्या करना आता है? दरगाह जियारत करना आता है? हाँ, ये घूमने के हिसाब से आए थे यहाँ अजमेर। और भी कोई साथी आए? इनके इसके साथ 4 और अन्य लोग थे, जिनमें 2 महिलाएं हैं और 2 पुरुष हैं। तो सूचना इनके जो साथ में आए उन्होंने दी क्या सूचना, या होटल मालिक द्वारा हमें सूचित किया गया। अच्छा, तो मेडिकल बोर्ड से कराओ? इसका पोस्टमार्टम मेडिकल बोर्ड से कराया जाएगा और अग्रिम कार्रवाई जारी है। इसको क्या भूत पलित ऐसे कुछ आता था क्या? ये सारी जांच की बातें हैं और साथ वाले कुछ बोल रहे हैं और कोई तथ्य बता रहे हैं, तो उस पर जांच की जाएगी। और कुछ नकदी भी है इसके पास? इसके जो साथ में थे दोस्त, उनके पास एक के पास 9.5 लाख रुपए और एक महिला के पास 1.5 लाख रुपए मिले हैं, जिनके बारे में इन्होंने कोई संतोषप्रद जवाब नहीं दिया है। इसलिए उनको पैसों को जब्त करके उनके संदर्भ में भी जांच की जा रही है। जो व्यक्ति नेपाल का रहने वाला है? मूल रूप से ये नेपाल का रहने वाला है। अच्छा, ठीक है सर। आपका नाम? सब इंस्पेक्टर सुनील, पुलिस थाना गंज अजमेर। घर आते संकट को लेकर विभाग के आला अधिकारियों ने आज पेयजल वितरण को लेकर समीक्षा बैठक आयोजित की। के दौरान पेयजल की भारी किल्लत को देखते हुए सरकार के निर्देश पर आज अजमेर में जलदाय विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों की अहम बैठक आयोजित की। हाँ सर, आप मीटिंग करिए। हमने देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी के स्पष्ट निर्देश हैं कि जितने भी सीनियर अधिकारी हैं पीएचईडी के, वो गर्मियों में उन सबको जिले दिए हुए हैं। किसी को 3 जिले, किसी को 4 जिले, और ये निर्देश दिए हुए हैं कि सब जिलों का दौरा करेंगे, वहाँ की पेयजल की स्थिति की समीक्षा करेंगे। कहीं पे कोई कठिनाई आ रही है तो कल भी जैसे सीएम साहब ने मीटिंग ली थी बिजली की, पानी की, तो अजमेर की स्थिति तो काफ़ी संतोषजनक उन्होंने पाई। मैंने भी अधिकारियों की मीटिंग अभी ली है, व्यवस्था सब ठीक है, मुस्तैदी से सब काम कर रहे हैं। कलेक्टर साहब से भी मुलाकात हुई, उन्होंने भी संतोष प्रकट किया है और जहाँ भी इसमें सुधार की संभावना है उस पर हम पूरा प्रयास करेंगे। और गर्मी की तैयारियां हमारी तरफ से पूरी हैं, कोशिश करेंगे किसी को कोई भी दिक्कत नहीं आने दिया जाए। सरकार की तरफ से ना पैसे की कोई कमी है, ना कोई और समस्या है। सर, गांव वगैरह में भी निरीक्षण किया जाएगा इसको लेकर? हाँ, अभी मैं जाऊंगा 1-2 गाँव में मीटिंग ख़त्म करके, और 1-2 गाँव में जहाँ पे जल जीवन मिशन के काम चल रहे हैं उनकी एक बार क्वालिटी को देखना चाहूँगा। तो पानी जो लेते हैं, टाइमिंग को लेते हैं, बहुत इशू आता है। हाँ, प्रदूषण वगैरह होता रहता है। देखिए, 100 लोगों में से 5 लोगों को टाइमिंग की प्रॉब्लम आ सकती है। जैसा आपको पता है कि बिजली की समस्या अभी राजस्थान में थोड़ी सी अभी ज़्यादा है, गर्मियों में डिमांड बढ़ी हुई है, तो कभी कभी लाइट जाने की वजह से हम भी पानी की सप्लाई टंकी भरनी होती है, वो 2 घंटे बाद में कर पाते हैं, तो कहीं कहीं एरिया में समस्या आ सकती है। लेकिन ये मेजॉरिटी जगह नहीं है, 100 जगह में से 5 जगह ये समस्या है।
अब यही बात है कि वो 5 जने शिकायत करने आते हैं, पहले 2 जगह थी लेकिन अब 5 जगह हो गई, क्योंकि गर्मी की कटौती हो गई, बिजली की कटौती हो गई। लेकिन इस पर भी ध्यान दे रहे हैं। सबसे सीनियर पोजीशन पे बिजली विभाग में ये रिक्वेस्ट किया है कि कम से कम पीएचईडी के जो सोर्सेज हैं, पीएचईडी के पंप हाउस हैं, वहाँ पे बिजली की कटौती नहीं करें। उन्होंने एग्री भी किया है इस चीज़ से। तो ये थोड़े चैलेंजेस हैं, अपन सबको मिलके इनको पार करना है। फिर पानी कम आता है तो वहाँ मशीन लाते भी थे तो लेते तो कार्रवाई तो हर साल करते ही हैं, आपकी नज़र में है। ये समस्या देखो केवल अजमेर की नहीं है, जयपुर, जोधपुर, उदयपुर हर शहर में है। अधिकारी लोग जाते हैं, चेक करते हैं, कहीं बूस्टर मिलता है उसको जब्त भी करते हैं। ये समस्या आएंगी, जितना कम से कम हो सकेगा उतना कम से कम इनको करेंगे। लेकिन परसेंटेज के हिसाब से देखें तो ये बहुत कम परसेंटेज में ये प्रॉब्लम है। गर्मी में ज़्यादा हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है क्योंकि डिमांड बढ़ जाती है। एक कूलर 40 लीटर पानी यूज़ करता है, तो समस्या तो आएगी। देखिए सर, कब तक निर्माण किया जाएगा इन समस्याओं को? नहीं, देखो ऐसी समस्या के नाका मदार में दिन दहाड़े 3 चोरों ने मकान में प्रवेश कर लिया, जहां क्षेत्रवासियों की सजगता के चलते एक चोर को रंगे हाथों पकड़कर पुलिस के हवाले किया। अजमेर के नाका मदार गांधीनगर निवासी सुरेश कुमार बिरयानी ने बताया कि 3 चोर उसके पास वाले मकान में घुस गए। 2 चोर मकान के बाहर रेकी कर रहे थे, वहीं तीसरा चोर मकान में घुस गया। इसी दौरान वे घुसे रहे क्षेत्रीय युवक ने देख लिया। इसके बाद क्षेत्रवासियों को इकट्ठा हुए और घर में घुसे चोर को पकड़ लिया। मौके में से 2 चोर फरार हो गए। पड़ोसियों द्वारा मामला की सूचना अलवरगेट थाना पुलिस को दी गई। अलवरगेट थाना पुलिस मौके पर पहुंची और आरोपी को चोर की हिरासत में लिया गया। चोर के पास चोरी के काम में आने वाले नकाब और कट्टा भी बरामद हुआ। पुलिस के आरोपी चोर को हिरासत में लेकर पूछताछ शुरू कर दी। क्या हुआ था? मेरा नाम सुरेश कुमार बिरयानी, मैं गांधीनगर नाका मदार इसी मकान में रहता हूँ। हमारे पास में एक मकान है, खाली पड़ा हुआ है। इसमें कोई चोर घुसे थे, कहते हैं कि 3 जने थे। कोई पब्लिक रास्ते से जा रही थी, उन्होंने एक हेमंत नाम का आदमी है, वो आगे ही रहता है, उसकी इनकी नज़र पड़ गई। उसने देखा कि एक तो गेट के ऊपर पीछे गिर जा चुका है, 2 बाहर खड़े हुए हैं जो रेकी कर रहे थे। अंदर वाले जैसे बाहर पकड़ने की कोशिश की लेकिन वो भाग गया। अंदर वाले को उसने पकड़ लिया, पकड़ के उसको बाहर लेके आया। मेरे घर की कॉल बेल बजाई, मैं बाहर आया। उन्होंने बताया कि आपके पड़ोस में ये चोरी करने की नीयत से घुसा था, लेकिन पब्लिक की सजगता से वो पकड़ा गया। हमने आप पुलिस को बुलाया, पुलिस आई और पुलिस उनको लेके गई। कौन सी जगह? ये गांधीनगर नाका मदार, और थाना हमारा अलवरगेट थाना पड़ता है। आ गई थी? हाँ, पुलिस आ गई थी। किन के मकान नहीं? ये हमारे बड़े भाई साहब का है। क्या नाम है? सुरेश कुमार बिरयानी। खाली पड़ा है? अभी तो खाली है। बाहर गए हैं? हाँ। ठीक है, आपका नाम? सुरेश कुमार बिरयानी। रामगंज थाना क्षेत्र के पहाड़गंज शमशान के पास अज्ञात युवक के शव मिलने से सनसनी फैल गई। अजमेर के पहाड़गंज शमशान के नजदीक शनिवार अल सुबह अज्ञात युवक का शव मिलने से क्षेत्र में सनसनी फैली। क्षेत्रवासियों की सूचना पर रामगंज थाना पुलिस मौके पर पहुंची और शव को कब्जे में लेकर जवाहरलाल नेहरू की मोर्चरी में रखवाया गया। मामले की जानकारी देते हुए रामगंज थाने के हेड कांस्टेबल हनुमान ने बताया कि क्षेत्रवासियों की सूचना पर मौके पर पहुंचे, जहां अज्ञात युवक का शव मिला। फिलहाल युवक की शिनाख्त नहीं हो पाई। युवक का शव शिनाख्त के लिए जवाहरलाल नेहरू चिकित्सालय की मोर्चरी में रखवाया गया। थाने पे इतला मिली थी कि पहाड़गंज में शमशान के पास एक डेड बॉडी पड़ी है, जिस पे मौके पर पहुंचा। तलाशी ली, इसके पास कोई कागजात वगैरह तो मिला नहीं। अज्ञात है, जिसकी बॉडी मोर्चरी में शिफ्ट करवाई है और पहचान का प्रयास करेंगे। इसके वारिसान की पहचान का प्रयास। सर, किस तरीके का हुलिया नज़र आ रहा है? ये नीले कलर का, तो इसने गहरे नीले कलर का शर्ट पहन रखा है, नीली जीन्स पहन रखी है और उम्र करीबन 45 साल के लगभग है। हल्की दाढ़ी, मूंछ है सफ़ेद। कौन सी जगह पर मिली है? ये शमशान पहाड़गंज में शमशान के पास। आपका परिचय? हनुमान, हेड कांस्टेबल, PS रामगंज। ठीक। अजमेर के कृष्णगंज थाना पुलिस ने वाहन चोर को किया गिरफ्तार। अजमेर के कृष्णगंज थाना पुलिस के शातिर चोर व वाहन चोर को गिरफ्तार किया गया। आरोपी के खिलाफ नागौर और अजमेर के विभिन्न स्थानों पर वाहन चोरी के 15 मुकदमे दर्ज है। हर बार वह जमानत पर रिहा होते ही वाहन चोरी व अन्य आपराधिक वारदातों में लिप्त हो जाता है।
सीओ छवि शर्मा के अनुसार आरोपी के कब्जे में 7 बाइक बरामद हुई। वारदात में लिप्त एक बाल अपचारी के निरुद्ध किया गया। आरोपी कड़ेल निवासी पुष्कर निवासी सोहन सिंह पुत्र बहादुर सिंह वाहन चोरी की कई वारदातें खुलने की उम्मीद है। सीओ छवि शर्मा ने बताया है कि हरिभाऊ उपाध्याय नगर निवासी संदीप धवाई ने शिकायत दर्ज कराई कि घर के बाहर से अज्ञात लोग उसकी बाइक चोरी कर ले गए हैं। इस मामले की एसपी विकास शर्मा ने निर्देश में वहां वाहन चोरी की तलाश के लिए विशेष टीम का गठन किया गया। एडिशनल एसपी विकास सागवान सीओ छवि शर्मा निर्देश में टीम ने तफ्तीश कर आरोपी सोहन सिंह की पहचान की और उसे हिरासत में लेकर जी मैम, किस तरह की कार्रवाई और कितने लोगों को गिरफ्तार किया? ये 20 अप्रैल को हमें संदीप धवाई की कंप्लेन प्राप्त हुई थी कि उनके घर से उनका वाहन जो है वो गायब हो गया था। 2 बजे उन्होंने पार्क किया था और 2:30 बजे वो वहाँ पर नहीं था। इसके ऊपर हमने खोजना चालू किया और वाहन चोर जो हैं उनको तलाश करना चालू किया, जिसके अंदर हमें 2 व्यक्ति जो हैं, एक सोहन सिंह पुष्कर का रहने वाला है और एक विधि से संघर्षरत बालक है, जिनको हमने इसके अंदर पकड़ा है और आरोपी माना है। इनके पास से हमें 7 बाइक्स वाहन बरामद हुए हैं। तो आपराधिक रिकॉर्ड इनका आपराधिक रिकॉर्ड अभी प्राप्त करना है। जो वाहन चोरी के हैं ये अजमेर के हैं या और भी कहीं के? नहीं, ये नागौर में भी करते रहे हैं जैसी हमें इन्फॉर्मेशन मिली है, पर पूरी तफ्तीश करनी अभी बाकी है। अलग अलग स्टेट्स की अभी तक इन्फॉर्मेशन नहीं आई है। पार्टी जिला समन्वय बैठक होटल डिलक्स में संपन्न हुई। जिला समन्वय बैठक होटल डिलक्स में संपन्न हुई। बैठक के मुख्य वक्ता अजमेर जिले के संभाग के प्रभारी एवं प्रदेश भाजपा उपाध्यक्ष प्रसन्न मेहता ने संगठन के विषय में जिला समन्वय समिति में उपस्थित सभी लोगों को बताया कि भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं की बैठक जो बूथ स्तर पर जाकर बीच में रहकर गरीब लोगों का गणेश करके मानकर सेवा के भाव से राजनीति में सामने आई। भारतीय जनता पार्टी का बूथ समिति में पन्ना प्रमुख रूप से काम संपूर्ण राजस्थान में पूरा होने जा रहा है। उक्त कार्यक्रम में अजमेर के लोकप्रिय सांसद भागीरथी चौधरी, देहात जिलाध्यक्ष देवी शंकर बूटड़ा, पुष्कर विधायक सुरेश रावत, नसीराबाद विधायक रामस्वरूप लंबा, ओबीसी प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश बड़ाला, पूर्व देहात अध्यक्ष नवीन शर्मा, पूर्व विधायक गोपाल कृष्ण कोटड़ा, पूर्व जिला प्रमुख वंदना नोगिया, शक्ति सिंह रावत, पवन जीतमल प्रजापति, महेश शोदे, दिनेश बोरा आदि कार्यकर्ता उपस्थित थे। आज अजमेर देहात जिला की समन्वय समिति के हम लोग यहाँ पर बैठे हैं और वर्तमान में हमारे जो कार्यक्रम चल रहे हैं, हमारी संगठन की संरचना कैसे मजबूत बने और सशक्त मंडल का अभियान पिछले लंबे काल में हम चल रहे हैं, अभी हमारे समापन की ओर है। पूरे राजस्थान की तरह अजमेर देहात में भी हमारी कन्या प्रमुख की योजना बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही है और भारतीय जनता पार्टी ने ये तय किया कि हमारा शीर्ष नेतृत्व से लेकर सामान्य कार्यकर्ता सब लोग एक एक पन्ने के हम लोग उसका संयोजक रहेंगे, उसके प्रमुख रहेंगे और उसके नाते आगे की चुनाव की रचना जो आने वाली होती है उसके अंदर हम लोग उसको साकार रूप देंगे। आपको जान के तारुफ होगा कि मान्य राघव जी मेरे साथ खड़े, ये भी एक पन्ने के प्रमुख है, मान्य सुरेश जी आपके सामने बैठे हुए ये भी पन्ने के प्रमुख है और यहाँ तक कि मान्य अमित शाह जी जो हमारे पार्टी के इतने वरिष्ठ नेता है वो भी एक पन्ने के प्रमुख है। तो सारे कार्यकर्ताओं में एक समभाव रहे, पार्टी में लगे हम सबका दायित्व है कि पार्टी के विचारों को, पार्टी के उद्देश्यों को, पार्टी के आदर्शों को, पार्टी के मौलिक चिंतन को किस प्रकार हम जनता तक ले जाएगा, इस पर हमें नेता दी है। साथ में केंद्र सरकार ने जिस ढंग से जन कल्याणकारी योजनाओं का एक योजना गिनाने की बात करें तो आज तक में सैकड़ों योजनाएं समाज के प्रत्येक वर्ग को लाभान्वित करने के लिए, जैसा माननीय मोदी जी का हमारी अंत्योदय की मूल अंत्योदय की भावना है, समाज के अंतिम छोर पर बैठे व्यक्ति को किस प्रकार हम लोग उसको सुविधा प्रदान कर सके, उसकी सुविधाएँ पहुँचा सके, इस भाव को लेकर सारे कार्यकर्ता का संकल्प है। इस योजनाओं को आगे बढ़ाने के लिए समय समय पर बैठते रहते हैं, इसी को लेकर हम प्रोग्राम करते हैं। थैंक यू। नियमित खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें व शेयर करें।